दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाता है। पहले सुने आवाज़ इसकी किस अब दोस्तों मुकम्मल फिटिंग करने के बाद इंजन की आवाज़ सुने। पहले भी आपने आवाज़ सुनी थी, अब भी आप सुने। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप दोस्तों को बताऊंगा आपकी मोटरसाइकिल का इंजन आवाज़ क्यों करता है, कौन सी चीज़ ज़्यादा आवाज़ करती है, कितना ख़र्चा आएगा, कौन सी एहतियात करनी चाहिए, इंजन क्यों जल्द आवाज़ करने लगता है, चाहे अभी हमने बनवाए कुछ माह पहले फिर इसका इंजन आवाज़ करने लगता है। तो सारा कुछ आपको इस वीडियो में अंदर गाइड करूँ, तो आपसे गुजारिश है वीडियो आप पूरी देखें, आप ही का फ़ायदा है। दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाता है। पहले सुने आवाज़ इसकी किस तो जो सुना आपने आवाज़ किस तरीके से इंजन में से शोर आया है। आपको लग रहा होगा कि इसके इंजन का ज़्यादा काम है, ज़्यादा खर्चा है। कुछ नहीं ज़्यादा खर्चा, बस थोड़ा सा इसका काम है, थोड़ा सा इसका खर्चा है। तो किस तरह इसको बनाना है सारा कुछ आपको बता दूँ। सबसे पहले मैं इसका ये मेन कवर खोलूँ, मेन कवर खोल के मैन खोलूँगा और ये प्लेट खोल के सीधा आपको दिखा दूँ फॉल्ट, ताकि कौन सी आपने ये एहतियात करनी है, कौन सी चीज़ रिप्लेस होगी, किस तरह आपने ज़्यादा खर्चे से बचना है। आपके ज़रा इस वीडियो में टाइम ना हो वेस्ट, इस वजह से आपको करेगा। अगर फुल डिटेल से देखना चाहते हैं ए टू जेड किस तरह खोलना है, किस तरह इसकी फ़िटिंग करनी है, किस तरह इसकी टाइमिंग की जाती है, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, ताकि आपको इस वीडियो में ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। इस वजह से मैं इसको जल्दी जल्दी खोल के सीधा दिखाता हूँ। दोस्तों मुकम्मल खोलने के बाद अब आपको मैं दिखाता हूँ किस तरह इसकी टाइम इंजन ख़त्म होती है। ये देखें यहाँ पे आपको निशान नज़र आ रहे हैं चलने के। यहाँ पे जैसे ही चलती है घिस जाती है, और इसके घिसने की क्या वजह है ये भी आपको बताता हूँ मैं। उसकी घिसने की वजह ये होती है दोस्तों, जब भी इसका आप ऑयल चेंज कराते हैं ना, चेक करते हैं, गेज खोल के देखते हैं भी ऑयल इसके अंदर न्यू खड़ा हुआ है, इसको चलने दे देते हैं, जो कि इसके अंदर से केमिकल ख़त्म हो जाता है, जो चिकनाहट होती है, फिर वो यहाँ पे रगड़ देने लगता है जो भी इसके इंजन के अंदर पार्ट्स होता है। या फिर आप टाइम पे ऑयल चेंज नहीं कराते, जिस वजह से कम हो जाता है, फिर यहाँ पे ना कम पड़ता है इंजन के जो भी पार्ट्स हैं ना, वहाँ पे थोड़ा ऑयल कम पड़ता है, जिस वजह से जल्द गिर जाते हैं, आवाज़ कर लेते हैं। यहाँ पे भी देखें इस तरह टाइमिंग चेन के ऊपर निशान पड़े हुए हैं। और मैं इसका यहाँ पे टेंशन वाला बोल्ट खोलता हूँ। इसको तो हाँ हल्का सा प्रेस करना है। किसी मैकेनिक इसको खोल के पहले थोड़ी इसकी आवाज़ ज़्यादा थी, फिर उसने इसको टाइट कर दिया। जैसे टाइट कर दिया इसके ऊपर आवाज़ पड़ जाती है, जिस वजह से फिर सूखने की आवाज़ आती है, इंजन की छिन छिन की आवाज़ ख़त्म हो, सूखने की आवाज़। अब ये काफ़ी दिन बाद फिर ये काम कराने आए मेरे पास। मैंने जैसे इसको चेक किया तो मुझे पता चल गया है कि इसमें कौन सा इसका फॉल्ट हुआ है। टाइम इंजन छिन छिन की आवाज़ ख़त्म हुई, लेकिन सूखने की आवाज़ इसकी शू शू की आवाज़ बढ़ गई थी। क्या करते हैं, या फिर यहाँ पे इसके अंदर स्प्रिंग जो है ना सख्त वाला लगा देते हैं, जो टाइट वाला, ताकि इसकी आवाज़ ख़त्म हो वक्त तो आवाज़ ख़त्म हो जाती है। फिर लेकिन बाद में इस तरह की आवाज़ करने लगे, जिस तरह मैंने पहले बताया, सूखने की आवाज़ आ जाती है। फिर आपने जब भी इसको टाइम चैन इसके रिप्लेस करें ना, तो आपने ये वाला बोल्ट लाजमी खोलना है, क्योंकि इसके अंदर प्रेशर भरा होता है, जो कि टाइम चैन को टाइट किया होता है। अगर ये अगर प्रेशर रिलीज़ नहीं करेंगे, फिर टाइम चैन को टाइट किया होगा, जो कि गाड़ी फिर थोड़ी जाम होकर चलेगी। चाहे आप बनाने वाले हैं, चाहे मैकेनिक बनाने वाला, उसको बोलना है ये वाला बोल्ट खोले, यहाँ से प्रेशर इसका रिलीज़ करे जो इसके अंदर ऑयल होगा। या फिर आपको नीचे वाला बोल्ट खोल के इसका स्प्रिंग भी चेक कर ले, और ये जो टेंशनल है इसको भी चेक कर ले। ये देखें ये सही पड़ा हुआ है, इसके अंदर गोले मौजूद है। जो सही नहीं होते उसके अंदर गोले मौजूद नहीं होती, वो फट जाता है। दोस्तों जब भी हम इस बाइक में टाइम इंजन यूज़ करते हैं, क्रोन लिफान कंपनी की यूज़ करते हैं, इसका फ़ायदा ये है कि ये अच्छी क्वालिटी है और इसकी कीमत भी मुनासिब होती है और चलती भी अच्छी है। अगर आप मुकम्मल बनाना चाहते हैं, खोल के देखना चाहते हैं कहाँ पे कौन सा टूल लगना है, तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वो आपने देख लेना है। सिर्फ वीडियो बनाने का मकसद यही होता है, अगर आपकी बाइक में इस तरह का फॉल्ट है तो किस तरह आपने मैकेनिक से बनवाना है या ख़ुद उसको बनाना है, कौन सा इसकी जो ना चीज़ रिप्लेसमेंट होगी, कौन सी चीज़ के अंदर न्यू डालनी है। ये तो अब न्यू है। यहाँ पे देखें, यहाँ पे जो पहले वाली टाइमिंग चैन थी वहाँ पे घिसने के नज़र आ रहे थे निशान चलने के, इसके अंदर देखें बिल्कुल नहीं है, इसके अंदर निशान नहीं है। और पुराने के देखे तो निशान है इसके अंदर। ये वाला देखें, ये वाला पुराना रूलर है, ये वाला न्यू है। ये देखें कितनी सारा घिस गया है, ये न्यू पड़ा। अगर इस तरह ख़त्म हो तो तब भी आपने रिप्लेसमेंट करनी है इनकी टाइमिंग चैन रूलर की। तो जल्दी जल्दी फिटिंग करके फिर आपको आवाज़ सुनाता हूँ। अब पहले किस तरह आवाज़ थी, अब किस तरह आवाज़ होगी। अब दोस्तों मुकम्मल फिटिंग करने के बाद इंजन की आवाज़ सुने। पहले भी आपने आवाज़ सुनी थी, अब भी आप सुने।
जो पहले इंजन में से चीज़ें की आवाज़ आ रही थी वो अब आवाज़ें नहीं आ रही। सिर्फ हमने 2 चीज़ें रिप्लेसमेंट की हैं जो कि आपके सामने इस वीडियो में, तो उसी की रिप्लेस करने से आवाज़ ख़त्म हो गई है। तो आप भी इस तरीके से खुद बना सकते हैं या मकीने से बनवा सकते हैं ताकि आपको पता हो कौन सी चीज़ रिप्लेसमेंट होनी है, कितना खर्चा आएगा। सर दोस्त मेरी शॉप का एड्रेस पूछ रहे होते हैं। मेरी शॉप का एड्रेस ज़िला डेरा गाजी खान, तहसील कोचुटा, जो मौजा विलेज है वो है गौसाबाद। अगर गूगल मैप पे भी आप सर्च करेंगे हसनैन ऑटो बाइक रिपेयरिंग, तो वहाँ पे भी आपको मेरी शॉप की लोकेशन मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, चैनल पर फर्स्ट बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।